दुबई एक इस्लामी शहर है, लेकिन इनके काम बिल्कुल मुसलमानों वाले नहीं हैं। हाल ही में दुबई में एक मंदिर बनाया गया ताकि टूरिज्म के ज़रिए हिंदुओं से पैसा कमाया जा सके। लेकिन जब से ये मंदिर बना है, दुबई पे एक मनहूसत सी छाई हुई है। एक दिन अचानक से दुबई में काले बादल छा गए और बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई, जिससे सारा दुबई डूब गया। ये एक अजीब बात है कि जिस जगह बारिश का नामो निशान भी ना हो, वहाँ अचानक से इतनी ज़्यादा बारिश। कुछ लोग इसे करिश्मा बोलते हैं तो कुछ लोग इसे क़यामत की निशानी बता रहे हैं। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है। तो दोस्तों, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें।